नमस्कार दोस्तों, मैं एसबी सिंह शशि और टिप्स यूट्यूब चैनल में आपका दिन से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए कोई भी वीडियो काइनमास्टर एप्लीकेशन से एडिट करते हैं तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हमारा जो भी वीडियो है जो हम काइनमास्टर से एडिट कर रहे हैं यूट्यूब चैनल में अपलोड करने के लिए, उस वीडियो के साउंड में, आवाज़ में इको इफेक्ट कैसे डालेंगे। एक्चुअली क्या होता है दोस्तों, अगर आप कोई भी वीडियो बनाते हैं, मोबाइल से रिकॉर्डिंग करते हैं, चाहे आप सिंगिंग करते हो ना करते हो, अगर नॉर्मल भी वीडियो आप बना रहे हैं और उसको काइनमास्टर एप्लीकेशन के माध्यम से एडिट कर रहे हैं, तो अगर आपके दिल में ऐसा आया कि इस वीडियो के साउंड में हम इको इफेक्ट डालें, तो आज के इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि काइनमास्टर एप्लीकेशन से आप अपने वीडियो के साउंड में इको इफेक्ट कैसे डालेंगे, और बहुत आसान है दोस्तों। तो मुझे उम्मीद और आशा है कि वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं ये सब कैसे करना है। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे छोटी सी गुजारिश है, चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो इसी तरह से यूट्यूब संबंधित वीडियो देखने के लिए आपको चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना है और कमेंट करके आज के इस वीडियो के बारे में बताना है कि ये वीडियो आपके लिए कितना यूज़फुल रहा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल स्क्रीन पे और काइनमास्टर का जो एप्लीकेशन है उसे मैंने ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे नई वीडियो को एडिट करने के लिए क्रिएट न्यू जो है इसे हम यहाँ से ओके कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे इसका जो 16.9 है इस वाले को हम सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से नेक्स्ट करने के बाद हमें जो वीडियो एडिट करनी है उस वीडियो को यहाँ से ले लेंगे। तो अभी तुरंत मैंने एक वीडियो यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने बनाया है। तो चलिए यहाँ पे एक कैमरा का ऑप्शन आ गया, तो इस वाले ऑप्शन को यहाँ से करके ये वाले वीडियो है इसे हम यहाँ से क्लिक कर लेंगे। यहाँ से फिर इसको हटा देना है। हटाने के बाद अभी जो मैंने एक गाना गाया है, आप सबसे पहले उस गाने का जो नॉर्मल साउंड है उसे सुनिए और इसमें फिर किस तरीके से इको इफेक्ट डाला जाएगा आगे आपको वीडियो में कंटिन्यू बने रहना है और सीखना है। तो चलिए इसे सुन लेते हैं पहले। जिंदगी की राहों में रंजो गम के मेले हैं। तो सुना दोस्तों, ये जो साउंड है, ये जो सॉन्ग है, इसमें कहीं भी आपको इको इफेक्ट सुनने को नहीं मिला। तो चलिए अभी इसी सॉन्ग में हम इको इफेक्ट डाल के आपको बताते हैं। तो ये जो वीडियो है इसको यहाँ पे सबसे पहले शुरुआत पे ले लेना है। उसके बाद यहाँ पे इसे उंगली की मदद से टच कर देना है। टच करने के बाद आपको ये वाला जो लाइन है इसमें आपको यहाँ से इस जगह से ये वाला जो सिस्टम है इसमें ऑप्शन इसको ले लेना है। यहाँ पे देख पा रहे हैं इस सिस्टम को आप यहाँ से इस तरीके से टच करेंगे। टच करने के बाद इससे होता क्या है, आपका जो वीडियो है इसका साउंड म्यूट हो जाता है और वो साउंड नीचे आपका यहाँ आ जाता है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। तो इसको ये वाला जो साउंड है इसका सबसे पहले हमें चेक करना है कि इसमें मतलब कितना परसेंटेज इसका वॉइस है। तो चलिए इसे यहाँ से मैं टच कर लेता हूँ। नीचे वाले साउंड को आप देख पा रहे हैं चारों साइड से पीली वाली पट्टी लग चुकी है और यहाँ पे जो साउंड का ऑप्शन है इसे हम यहाँ से क्लिक कर लेंगे, स्पीकर का ऑप्शन को। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं ये एकदम 100 है। तो इसको थोड़ा सा हम इसे क्या करेंगे 125 या 30 के लमसम में इसको रख देना है। रखने के बाद यहाँ से इसे राइट की को ओके कर देना है और फिर से इसको यहाँ से टच करके साउंड को जो हमने कॉपी किया है और यहाँ पे 3 डॉट का जो मार्किंग है इस पे आ जाना है। तो चलिए इसे यहाँ से मैं ओके कर लेता हूँ। ओके करने के बाद इसे हमें डुप्लीकेट कर लेना है। डुप्लीकेट का ऑप्शन आ जाता है तो इसे आप टच कर ले इस तरीके से, तो ऑटोमेटिक जो है वीडियो के नीचे आपका डुप्लीकेट साउंड बन के आ जाता है। और इसका जो फिर से है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ऊपर में जो स्पीकर का ऑप्शन दिया है इसे आप फिर से टच कर लीजिए। तो इसका भी देख पा रहे हैं आप परसेंटेज 130 है। तो इसको हमें क्या करना है इस तरीके से यहाँ पे देखिए 50 या 60 के आसपास रख लेनी है। तो चलिए इसे मैंने एक जगह पे इसे फिक्स कर दिया, मैंने 56 रखा है। और इसको फिर से यहाँ से राइट की का जो मार्किंग है इसे क्लिक कर लें। राइट की का मार्किंग को क्लिक करने के बाद इसको थोड़ा सा हल्का आपको आगे करना है इस तरीके से उंगली की मदद से। यहाँ पे देखिए इस तरीके से कर लेना है और फिर से इसे यहाँ हमें टच करना है और यहाँ पे फिर से 3 डॉट पे आ जानी है। फिर से इसे क्लिक, फिर से यहाँ डुप्लीकेट का ओके। फिर से हमारे सामने आप देख पा रहे हैं एक तीसरा जो साउंड है कॉपी हो चुका है और इसको फिर से इसका जो साउंड है इसको हमें यहाँ से ये जो स्पीकर वाला ऑप्शन है इसमें से अभी आप देख पा रहे हैं यहाँ पे 56 है। तो इसको हमें 30 के आसपास रख लेना है। चलिए 30 मैंने से रख लिया है और यहाँ से फिर राइट की के मार्किंग को क्लिक कर दिया हमने। जैसे यहाँ पे हमने क्लिक किया दोस्तों तो ये देखिए और इसको फिर से उंगली की मदद से थोड़ा सा आगे इसको ले लेना है इतना। अब इसका जो साउंड इफेक्ट है चलिए सुन के देखते हैं पहले की अपेक्षा ये इको में कन्वर्ट हुआ है या नहीं हुआ है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं 3 साउंड को हमने कॉपी कर लिया और सबको थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पे एडजस्टमेंट हमने कर दिया है। इस साइड पे आप देख पा रहे हैं
आप भी इसी तरीके से इसे एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो चलिए इसका जो साउंड है, इसकी क्वालिटी क्या है, इसका परफॉर्मेंस कैसा है, सुनते हैं। जिंदगी की राहों में रंजो गम के मेले हैं। तो सुना दोस्तों, पहले के साउंड की अपेक्षा अभी का जो साउंड है इसमें इको इफेक्ट आ चुका है। तो इसी तरीके से आप इसे कर सकते हैं और इसमें इसको थोड़ा बहुत आप आगे पीछे करके आप अपने तरीके से भी एडजस्टमेंट कर सकते हैं जितना आपको इसमें इको इफेक्ट चाहिए। तो चलिए थोड़ा सा मैंने इसमें चेंजेस किया है, इसको भी सुन लेता हूँ। जिंदगी की राहों में रंजो गम के मेले हैं। जिंदगी की राहों में रंजो गम के मेले हैं। भीड़ है कयामत की, भीड़ है कयामत की, भीड़ है कयामत की और हम अकेले हैं। जिंदगी की राहों में रंजो गम के मेले हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने सीखा कि काइन मास्टर एप्लीकेशन से हम कोई भी वीडियो में किस तरीके से नॉर्मल साउंड को इको साउंड में चेंज कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद और आशा है कि आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो आपसे फिर से गुजारिश करना चाहूँगा, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करके ज़रूर हमें सपोर्ट करें। और एक चीज़ दोस्तों, आज के इस वीडियो के लिए मैं आपको सॉरी बोलना चाहूँगा, क्योंकि इस वीडियो के बैकग्राउंड से इतनी आवाज़ आ रही है कि मैं खुद परेशान हो गया हूँ। एक्चुअली मैं गाँव में हूँ और गाँव में अभी जो है शादी ब्याह का माहौल है, इसलिए वजह से हर एक जगह पे मतलब इतना साउंड, इतना स्पीकर, गाना बजाना हो रहा है। इस वजह से आपको इस वीडियो के बैकग्राउंड से मतलब काफ़ी शोरगुल्ला, काफ़ी आवाज़ सुनाई दे रही होगी। तो इसके लिए आप सबों से मैं माफ़ी चाहता हूँ। कृपया इसे मैनेज करें और वीडियो को अपना प्यार ज़रूर दें।